अभी हीटर बनना चालू कर दिया क्योंकि हीटिंग बनना ज़रूरी है। अगर हीटिंग नहीं करेगा तो ये प्लेट क्रैक हो सकता है, वेल्डिंग क्रैक हो सकता है, कुछ भी हो सकता है इसमें, और आरती भी फेल हो सकता है। जो प्लेट को 90 डिग्री में रखा जाता है उसको वर्टिकल बोलता है, यानी कि 3G। अभी मैं 3G पोजीशन में वेल्डिंग मारेगा। प्लेट अभी गर्म हो गया है, 100 से ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन 100 से कम होना नहीं चाहिए। चलिए